दुनिया जदीद इजादात का इस्तेमाल करते हुए तरक्की की मनाजिल तय कर रही है। हम हालात की सितम ज़रीफ़ी का शिकार होकर मतरूका अशिया को दोबारा इस्तेमाल करने पर मजबूर हो रहे हैं। ये लोड शेडिंग की करामात हैं कि साहिलीन और वकला ने काम जारी रखने के लिए कंप्यूटर्स की जगह पुराने टाइप राइटर पर काम करने को तरजीह देना शुरू कर दी है। कंप्यूटर पर काम करने वाले ऑपरेटरों का कहना है कि लोड शेडिंग की वजह से साहिलीन इनके पास से जाने लगे हैं। कंप्यूटर टाइपिंग हम करते थे, अब लोग टाइपराइटर की तरफ जा रहे हैं क्योंकि वो हाथ से होता है और उसमें तो बिजली का कोई एलिमेंट नहीं है। सेशन कोर्ट और दीगर अदालतों में अब वकला टाइप राइटरों पर काम कराते नजर आते हैं। इनका कहना है कि लोड शेडिंग ने पुराने तर्ज के टाइप राइटरों की अहमियत को मजीद बढ़ा दिया है। अर्जेंसी होती है, हमने सबमिट्स करनी होती है, जितनी जल्दी हमें वो अपनी फाइल्स वगैरह जमा करवानी होती है, हमें इनकी अफादत का एहसास अब होता है। जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में पुराने टाइप राइटरों में लोगों की बढ़ती हुई दोबारा दिलचस्पी ने इस कहावत को साबित कर दिया है कि नया 9 दिन और पुराना 100 दिन। कैमरामैन वाजिद अली के साथ शाहीन अतीक, सिटी 42।